रिलैक्स, शरीर को छोड़ दीजिए, ढीला, एकदम रिलैक्स। सांस छोड़िए, सांस लीजिए, बॉडी छोड़िए। छोड़ना ढीला, भाई प्रेस कीजिए। बस लूज करके एकदम लूज। बॉडी छोड़ो छोड़ो छोड़ो, छोड़ना एकदम लूज। बॉडी को छोड़ दो पूरा, एकदम ढीला और ढीला। रिलैक्स होना, रिलैक्स। बस मेरे को पेन हो से बोलना, क्या हो रहा है? यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ। ठीक है, अब इसको कर देंगे। ऊपर देखना तो, जाना। घूमना इस तरफ, रिलैक्स है। इसको उठाना यहाँ पर, ठीक है, कोई बात नहीं। इसको यहाँ बड़ा है ना, ठीक है, इसको उठाने पर मुझे सांस होना। देखे तो कैसे लग रहा है? अभी ठीक है? अभी झंझन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? अभी हो रहा है? वो टच हो रहा था नब्स, इसलिए झंझन हो रहा था। अब उठाना था पाँव से करके, हाँ, दोनों पाँव एक बार, हाँ, 4-5 बार करना। गुड। उठक बैठक करना था एक बार, पाँव थोड़ा गैप, बैठना। अभी देखना तो, हाँ, इसको नहीं उठाना है, वो हिल नहीं उठेगा, वो फ्लैट ही होगा, पूरा पूरा जमीन में होगा। हाँ, अभी देखना तो, बैक में आ रहा है पेन? नहीं आ रहा ना, पाँव में नहीं आ रहा है। ठीक है, चलिए एक बार फिर। ठीक है, अभी पेन है कि नहीं है?